साथियों, आज हम दोनों बहनें सोची कि क्यों ना भैया की जन्मदिन पर घर की सजावट की जाए, क्योंकि ज्यादातर भैया काम के सिलसिले में घर से बाहर रहते हैं और हमारे साथ समय बहुत ही कम बिताते हैं। लेकिन आज भैया का बर्थडे है और भैया घर पक्का आएंगे और भैया जब घर आए तो हम उस पल को बिल्कुल यादगार बनाना चाहती हैं। वैसे भैया जब भी बाहर से आते हैं तो हमारे लिए जरूर कुछ न कुछ लाते हैं और दादी कहती है भाई प्रकृति द्वारा दिया गया एक मित्र होता है जो भले ही आपके सुख में ना हो लेकिन दुख में हमेशा आपके साथ होता है। अब हमारी डेकोरेशन कंप्लीट होने वाली है, लेकिन उसे देखने से पहले रुक जा बच्चे, ये लड़की बहुत मेहनत कर रही है, तो अभी इसकी वीडियो को लाइक करो। मैं तुम्हारी सारी दुख दूर कर दूंगी, ये मेरी वचन है। तो फाइनली साथियों, हमारी डेकोरेशन कंप्लीट हो गई है। तो आपको कैसी लगी कमेंट में बताएं।